क्या आपको पता है कि इंडिया के मध्य प्रदेश और राजस्थान में अब तक टोटल 14 बच्चों की जान जा चुकी है कफ सिरप को पीने के बाद। इस कफ सिरप का नाम है कोल्ड्रिफ, जो कि सीजन फार्मा नाम के मैन्युफैक्चरर्स बना रहे थे तमिलनाडु के अंदर। अब मार्केट में कफ सिरप तो बहुत सारे होंगे, बट इस कफ सिरप को पीने के बाद ही बच्चों की जान क्यों गई? सो इसका मेन रीजन है डाइथिलीन ग्लिसोल, जो कि एक ऐसा केमिकल है जो कि अगर ज्यादा मात्रा में कफ सिरप में यूज किया जाए सो इट कैन लीड टू किडनी फेलियर। और कोल्ड्रिफ में इस केमिकल की मात्रा काफी ज्यादा थी, जिसकी वजह से उसको पीने के बाद बच्चों की जान चली गई। अब जिस डॉक्टर ने ये कफ सिरप उन बच्चों के पेरेंट्स को रेकमेंड किया था, उसको तो अरेस्ट कर लिया गया है, बट अब सोचने वाली बात यह है कि पहले स्टेप में इस कफ सिरप को अप्रूव ही कैसे किया और ये बिकने कैसे लग गया? क्या इस कफ सिरप का कोई क्लिनिकल ट्रायल ही नहीं हुआ था? और अगर इस कफ सिरप का कोई क्लिनिकल ट्रायल नहीं हुआ तो लोग कैसे डिफरेंशिएट करेंगे एक अच्छी दवाई में और एक बुरी दवाई में? अब तो तुम इस दवाई को भी बैन कर दोगे और इसके मैन्युफैक्चरर्स को भी बैन कर दोगे, बट क्या तुम उन 14 बच्चों की जान को वापस ला पाओगे जिनकी जान चली गई इस दवाई को पीने की वजह से?